देखिए अभी हम लोग आए हुए हैं आईएबी के वॉशिंग मशीन को सर्विस करने। अभी आवाज़ कर रहा है, आप लोग देखिएगा। हाँ ये तो आवाज कर रहा है, ऐसा ना है कि ड्रम चेंज करे पड़ेगा। मतलब खरखरा रहा है। विकार रगड़ मार रहा है। देखिए रगड़ मार रहा है, रगड़ कहना मार यही रहा है। आवाज़ है, देखिए। यही आवाज है। बोलो यही आवाज़ है। कुछ बोले वीडियो बना के भेज दीजिए। कहा कि बाकी इसका ड्रम भी यहाँ पे चेक करे पड़ेगा पूरा। ड्रम के भी गोटी कटल रहेगा तो दिक्कत है। इसमें कुछ गिरा हुआ नहीं ना? नहीं। वही तो देख रहे हैं हम लोग। भेज दिया। बना के भेज दो। अभी हम लोग इसको पूरा यहाँ पे खोले हुए हैं, देख सकते हैं आप लोग आगे का भी। बाकी हम लोग पीछे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये पूरा यहाँ पे रखा हुआ है। इसका ये वाला पूरा सामान है, यहाँ पे देख सकते हैं। बासर उसर सब इधर है। यहाँ पे चेक कर रहे हैं। देखिए ड्रम कैसे आवाज़ कर रहा है। यही खर खर आवाज़ दे रहा है ना। यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा यहाँ पे डोर लॉक है बाकी। और इसका प्रोग्राम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्या प्रोग्राम है। बाकी इसका अंदर के पार्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पीछे से। देखिए इसमें हीटर लगा हुआ है। इको चाहिए वो वाटर सेंसर। और उधर इनलेट आउटलेट पाइप ना। देखो भेजो वीडियो। वीडियो तो भेजे हैं। यही आवाज़ है ना। पीसी भी इसका नीचे लगा हुआ है ना। इसी भी काम नीचे लगा, यही क्या हुआ, ये क्या थी? यहाँ लगल है, देखो ना यहाँ है। अच्छा यहाँ है। यहाँ पे है पीसीबी किट। हम भी वही सोचे कि इसका कुछ, लेकिन अंदर भी तो जा ही सकता है इसको ना। हाँ? अंदर भी तो इसका जा ही सकता है कुछ। हेलो, वीडियो भेजे हैं।